Hey guys, it's me Utkarsh and you are most welcome to my channel Parrots Alyssa। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने पैरट्स की केयर कोविड-19 पीरियड में कैसे करें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपको कुछ प्रिकॉशंस लेने हैं जिससे आपका पैरट इस टाइम में बिल्कुल हेल्दी रहे। पॉइंट नंबर 1, आपको अपने पैरट्स को बाहर से आने के बाद डायरेक्टली टच नहीं करना है या उसके कांटेक्ट में नहीं जाना है। आपको पहले अपने हैंड्स को वॉश करना है और खुद से सैनिटाइज करना है। उसके बाद ही पैरट को टच करना है या उसके कांटेक्ट में जाना है। पॉइंट नंबर 2, आपको अपने पैरट्स के केज को एवरी टाइम क्लीन रखना है। उनकी फूड और वाटर बोल को क्लीन करना है। केज में क्लीनलीनेस मेंटेन रखनी है क्योंकि बीमारियां गंदगी से ही शुरू होती हैं। पॉइंट नंबर 3, आप अपनी पैरट्स को मार्केट से लाया कोई भी फ्रूट या वेजिटेबल अच्छे से वॉश करके दीजिए। जर्म्स फूड के थ्रू पैरट्स तक पहुंच सकते हैं। पॉइंट नंबर 4, आप अपने पैरट्स को किसी भी बाहरी आदमी के संपर्क में ना आने दें। पैरट तक इन्फेक्शन इससे बहुत जल्दी पहुंचता है। पॉइंट नंबर 5, आप अपने पैरट्स को कहीं भी क्राउडेड जगह पर ना लेकर जाएं। इस टाइम आप उन्हें घर पर ही रखिए। पैरट्स के साथ साथ आप खुद का भी ख्याल रखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमें कमेंट्स में बताइए कि हम किस किस टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बनाएं। थैंक यू।